तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं भारत और आप देख रहे हो चैनल बियॉन्ड। तो दोस्तों क्या हुआ है, ये जो मेरा साइकिल है इसको हवा निकल गए हैं, तो इसको मैं दूंगा इससे, ये जो इससे हवा दूंगा। ठीक है दोस्तों, हवा देने के बाद अब मैं जाऊंगा हमारा जो धान की जो खेत है उसको खेत में मैं जाऊंगा। ठीक है दोस्तों, तो चलिए इस साइकिल को भरते हैं हवा। ठीक है, ऐसे इससे देते हैं। पैसा ऐसा ही काफ़ी है। तो अब चलिए आपको ले चलते हैं और दिखाते हैं हमारा खेत में धान की। ठीक है दोस्तों, चलो इसको रख देता हूँ। तो दोस्तों मैं अभी जा रहा हूँ खेत में, और ये देख लो पीछे जो है ये और लोगों का खेत है, ये हमारा खेत नहीं। ठीक है दोस्तों, मैं दिखाता हूँ हमारा खेत। चलिए ये देख लो सीन आसपास का। ये देख लो दोस्तों, ये देख लो, ये जो साइड में ये जो है इसको हमारा यहाँ ये जो कैनाल है, ये जो खाल है। ठीक है दोस्तों, इससे ही पानी आता है। ठीक है, और ये नदी से, मतलब ये नदी से पानी आता है, और इससे ही ये जो धान की जो खेत है उसमें ये पानी दिया जाता है पंप से। दोस्तों अभी दोपहर के टाइम है, हम लंच कर लिए हैं और अभी हमारा खेत देखने के लिए जा रहा हूँ। ठीक है दोस्तों, देख लो ये जो खेत जाने की जो रास्ता है, ये जो बहुत ही मतलब सरू है, रास्ता की स्पेस बहुत ही कम है। देख लो, देख लो पूरा सीन। धान की खेत है। ये हम चलते हैं। और यहाँ बहुत सारे पेड़ हैं। देख लो पूरा सीन। तो दोस्तों मैं आ गया हूँ हमारा जो खेत है, और इस साइकिल को यहाँ रख देता हूँ। तो चलिए चलते हैं और दिखाते हैं हमारा खेत। तो दोस्तों चलिए दिखाता हूँ इसमें हमारा खेत कौन सा है। दोस्तों यह बहुत सारे पेड़ पौधे हैं, देख लो। और बहुत धूप भी है यहाँ अभी। दोस्तों देख लो, ये है, ये जो पीछे वाला ये हमारा खेत है। ये जो इसको धान कहते हैं, ये जो राइस, इससे राइस बनते हैं, मतलब चावल, और जो हम खाते हैं। और ये देख लो दोस्तों, ये हमारा खेत है। उधर से उधर तक वो जो पेड़ है उस कोने तक, उस कॉर्नर तक वो हमारा है। ठीक है दोस्तों, दिखाता हूँ पूरा सीन इधर का।
मतलब दोस्तों हमारे यहाँ जो माठ ये जो है, ये जो खेत हैं, ये सभी खेतों में ये ईयर में 2 बार ये फसल फलते हैं हमारे यहाँ। देख लिया दोस्तों, ये पूरा है, ये ग्रीन लग रहा है दोस्तों, ठीक है। ये पूरा का पूरा ये जो धान की खेत है, ठीक है दोस्तों, देख लिया। देखो दूर दूर तक ये खेत है दोस्तों, ठीक है। और अब को ले चलते हैं, दिक्कत है एक तालाब, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों ये देख लो, ये है तालाब, ये ज़्यादा गहरा नहीं, चलिए आपको दिखाते हैं। ये बड़ा है ये तालाब, देख लो दोस्तों, दिखाता हूँ आपको। ये जो तालाब है दोस्तों, क्या है, मैं जब छोटा था तब यहाँ आते थे स्विमिंग सीखने के लिए, मैं यहाँ आते थे। ये जो तालाब है, ठीक है दोस्तों, मतलब ये ज़्यादा गहरा नहीं है, देख लो पूरा सीन। ठीक है दोस्तों, ये सभी खेत है। तो क्या है दोस्तों, यहाँ के ज़्यादातर लोग ही ये काम करते हैं, ठीक है, मतलब फार्मर हैं। और ये धान के खेती करते हैं, ठीक है। और आपको दिखाता हूँ, तो दोस्तों देख लो, ये है धान। तो जो लोग गांव में रहते हैं वो तो शायद देखे होंगे, लेकिन जो लोग शॉर्ट से हो उसको शायद इसको देखने की मौका ज़्यादातर नहीं मिलते हैं। देख लो दोस्तों, ये है धान की खेत, ये है धान। देख लिया दोस्तों, चलिए आपको आगे दिखाता हूँ। तो दोस्तों अब चलिए चलता हूँ घर में। मैं अभी साइकिल से जा रहा हूँ घर की तरफ। देख लो पूरा सीन। तो दोस्तों ये देख लो, मैंने रास्ते से घर की तरफ जा रहे थे और ये देख लो मिल गए हैं मुझे फार्मर्स, ठीक है। ये लोग ये जो धान की खेती करते हैं और ये जो धान है इसको घर में ले जाएंगे और ले जाने के बाद इसे राइस बनेंगे, ठीक है दोस्तों। देख लो पूरा सीन, ये लोग ले जाएंगे, ठीक है। देख लो दोस्तों, ये काम चल रहा है, ठीक है। ये जो इसको कहते हैं बंगाली में, इसको कहते हैं आटी, ठीक है दोस्तों। ये जो एक जो धान है इसको इन लोगों ने सजाएंगे, ठीक है। सजाने के बाद को एक ऊंचे एक भुजा की तरफ भी जो बांधेंगे, ठीक है। और इसको ले जाएंगे घर में, और घर ले जाने के बाद इन लोगों ने क्या करेंगे, इसको झराई करेंगे। उसके बाद ये जो होंगे जो धान, ठीक है, उससे जो राइस बनेंगे। आप लोग अगर शहर में रहते होंगे तो शायद इससे पहले आप लोगों ने नहीं देखा है, ठीक है। जो लोग गांव में रहते हैं वो लोग तो जानते ही हो, ठीक है। ये देख लो दोस्तों, मेरा साइड में ये जो, आपका नाम क्या है? अंकुश मंडल। अंकुश मंडल इसका नाम है। ये भी आ गए हैं खेत में शायद घूमने के लिए, ठीक है दोस्तों। इसको भी देख लिया। तो दोस्तों मैं अभी घर की तरफ जा रहा हूँ, ठीक है। ये देख लो, ये जो धान काटे पड़े हुए हैं, ये कुछ ही दिनों में ये लोग घर में ले जाएंगे। हमारा जो धान है वो अभी नहीं काटे हैं, क्योंकि और थोड़ा वक्त लगेंगे उसको रेडी होने में, ठीक है। इसको जो रास्ता है कभी डेंजरस है, इसके साइड में जो है दोस्तों वो सीधा रिवर से पानी आता है। साइड में जो है ये देख लो दोस्तों,
ये इसको कहते हैं छिप। ये फिश पकड़ते हैं यहाँ पर, क्योंकि ये यहाँ पर छोटे छोटे जो मछलियाँ होते हैं फिश। दोस्तों अब हम चलते घर। ये भैंस हैं, देख लो। लोग यहाँ पेड़ से बांध देते हैं इन लोगों के लिए। दोस्तों देख लो ये पूरा सीन कैसा लग रहा है, देख लो। ये भी खेत है, हमारा खेत नहीं और लोगों का खेत है। दोस्तों आप हम घर चलते हैं और मिलते हैं अगले वीडियो में। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए देखते रहिए। और दोस्तों अगर आपने इस चैनल पे नया हो तो ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल बटन को भी दबा लीजिए, ताकि ऐसे ऐसे अच्छे वीडियो आपको मिलते रहे। दोस्तों तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, नमस्कार।